हमीरपुर में हो रही मूसलाधार बारिश के कारण बांधों से लगातार पानी छोड़ा जा रहा है, जिससे यमुना और बेतवा दोनों नदियों का जलस्तर बढ़ रहा है। जिला मुख्यालय में संभावित बाढ़ को लेकर जिला प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट पर है। मुख्यालय में पानी घुसने के कारण डिग्गी फुलारानी इलाके में बनी पुलिया को बंद कर दिया गया है। वहीं डीएम ने अधिकारियों को दोनों नदियों का निरीक्षण कर निचले इलाकों में जाने के निर्देश दिए, साथ ही जल निकासी की व्यवस्था करने के भी निर्देश दिए गए हैं। ये अभी हम बेतवा पे हैं और बेतवा के पुल पे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, क्योंकि बरसात हो रही है लगातार और पीछे हमारे जो माता टीला बांध है वहां से भी पानी छोड़ा गया है, नचूरा से भी छोड़ा गया है। तो यहाँ पे हम वही देखने के लिए आए थे और तैयारी प्रशासन की पूरी है और बाढ़ को लेकर सारी तैयारियां पूरी है और हमारी टीम पूरी